नहीं है यार मेरे पास। मेरे पास भी कुछ नहीं है। नहीं है यार छोड़। रुको, 5 रुपए है। लेकिन 5 रुपए में सब लोग कैसे खाएंगे? हाँ। एक आइडिया है। क्या? मामा, हाँ। मेरा वाला बनाओ। चूरा पाव। हाँ, चूरा पाव। कल से हम लोग रोज यही खाएंगे। हाँ चल। मेरे को और 5 रुपए मिल गया।